हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का विद्यावती एकेडमी चैनल में फिर से स्वागत है। मैं हूं अमित रंजन। आज का हमारा सब्जेक्ट है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, यानी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का हमारा फर्स्ट चैप्टर चल रहा है। स्ट्रेस हो गया है, उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और हमारा सेकेंड टॉपिक है स्ट्रेन। स्ट्रेस कंप्लीट है, स्ट्रेन पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानना चाहेंगे स्ट्रेस का जो हमारा डिफिनीशन है वो क्या होता है। तो डिफिनीशन नोट कर लीजिएगा। द स्ट्रेन इज द डिफॉर्मेशन प्रोड्यूस बाय स्ट्रेस। यानी स्ट्रेस के बारे में अगर आपको जानकारी नहीं होगी तो पिछले वीडियो में देख लीजिएगा। जब स्ट्रेस किसी मटेरियल पे पड़ता है तो उसमें चेंजिंग होती है, उसकी बॉडी इंक्रीज करता है यानी डिफॉर्म करता है, यानी डिफॉर्मेशन प्रोड्यूस कर देता है। उसी को हम बोलते हैं स्ट्रेन। इसको डिनोट किस चीज से करते हैं? तो इट इज डिनोटेड बाय स्मॉल ई। इसको स्मॉल ई से डिनोटेड करते हैं, या किसी किसी बुक में दिया हुआ है एप्सिलॉन, यानी ग्रीक वर्ड एप्सिलॉन से भी डिनोट करते हैं। ये हो गया हमारा स्ट्रेन का डिफिनीशन। यानी कह सकते हैं द रेशियो ऑफ इंक्रीज लेंथ एंड ओरिजिनल लेंथ, यानी जो हमारा लेंथ इंक्रीज करता है डिवाइडेड बाय ओरिजिनल लेंथ, यानी वो रेशियो होता है। ठीक है, अब उसका यूनिट, इसका यूनिट क्या होता है? हमने स्ट्रेस का यूनिट पढ़ा था, यूनिट होता है, लेकिन इसका यूनिट लेस क्यों होता है उसके बारे में यहां लिख देंगे। स्ट्रेन इज यूनिटलेस। ये यूनिट लेस होता है। ठीक है, बिकॉज क्योंकि क्यों होता है जी? क्योंकि ये रिलेटिव क्वांटिटी होता है। क्वांटिटी के कारण ये इसका यूनिट क्या होता है? लेस होता है। और मैथमेटिकली इसको जानेंगे। मैथमेटिकली स्ट्रेन यानी ई क्या है? हमारा स्ट्रेन है डेल अपॉन एल होता है। अब हमारा ये डेल क्या है, एल क्या है, इसके बारे में जानेंगे। ठीक है, तो आपको वेयर ई तो हमको पता है क्या है। ई हमारा स्ट्रेन, ई हमारा क्या है? स्ट्रेन। ये हमारा जो है, ये हमारा है इंक्रीज लेंथ, या इसको हम कह सकते हैं चेंज लेंथ, चेंज इन LENGTH लेंथ। ये हमारा क्या है? एल क्या है? ओरिजिनल लेंथ। एल हमारा क्या है? ओरिजिनल लेंथ है। अब जो हमारा डेल है इसी पे मेन खेल है। चूंकि हमको डिक्रीज ऑफ लेंथ निकालना है, कोई मटेरियल दिया जाए उस पे एक्सटर्नल फोर्स लगता है, उसमें डिफॉर्मेशन होती है, तो कितनी डिफॉर्मेशन होती है उसी के बारे में हम पूरे टॉपिक में चर्चा करेंगे। ठीक है, तो ये हो गया। अब हम देखेंगे कि इसका टाइप क्या होता है। टाइप ऑफ स्ट्रेन, ठीक है। तो फर्स्ट में होता है टेंसाइल स्ट्रेन। सेकंड में होता है हमारा कंप्रेसिव स्ट्रेन। थर्ड में होता है हमारा शियर स्ट्रेन। फोर्थ में होता है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। ये हमारा 4 है टाइप ऑफ स्ट्रेन। 3 के बारे में हम चर्चा स्ट्रेस में भी किए थे,
तो उसमें स्ट्रेस लगता था, ठीक है। आपको टेंसाइल जो है किस टाइप का लगता था, कंप्रेसिव किस टाइप पर, शियर, ये पता होगा। अब एक नया एड हुआ है वॉल्यूमेट्रिक, जो स्ट्रेन में आता है। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे वन बाय वन, ठीक है। होता क्या है, तो आप स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो ले सकते हैं। तो फर्स्ट टॉप हमारा टाइप है टेंसाइल स्ट्रेन। फर्स्ट हमारा क्या था, टेंसाइल स्ट्रेन, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो टेंसाइल स्ट्रेन क्या होता है, ये जो हमारा बॉडी है, कोई एक हमारा मटेरियल है, ठीक है, एक पीस ऑफ मटेरियल, कोई एक हमारा मटेरियल है, यहाँ से लोड लग रहा है और यहाँ से एक लोड लग रहा है, ठीक है। और ये जो इसका लेंथ है, ये जो लेंथ है इसका ओरिजिनल लेंथ, ये जो लेंथ है क्या है, इसका ओरिजिनल लेंथ। जब इस पे स्ट्रेस लगा, लोड लगा, तो इसमें डिफॉर्मेशन प्रोड्यूस हुआ, अपोजिट डायरेक्शन में खींच रहा है, तनाव पैदा हो रहा है। तो ये जब जो लोड लगेगा तो ये यहाँ से बढ़ेगा, यानी इसका लेंथ क्या होगा, इंक्रीज करेगा। दिस इज ए इंक्रीज ऑफ लेंथ, यानी न्यू शेप इसका बन जाएगा। ये हमारा होता है टेंसाइल स्ट्रेन, यानी कह सकते हैं द रेशियो ऑफ चेंज इन लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ। तो हमारा टेंसाइल स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, स्मॉल t इक्वल टू T फॉर टेंसाइल, E फॉर स्ट्रेन, इक्वल टू डेल अपॉन एल। दिस इज ए फॉर्मूला ऑफ टेंसाइल स्ट्रेन। दोस्तों ये आप देख लिए, इसमें भी जो हम पढ़े थे स्ट्रेन का जो मेन फॉर्मूला डेल अपॉन एल ही है, सिर्फ यहाँ टेंसाइल अगर यूज आएगा न्यूमेरिकल में तो यहाँ टी लगा देंगे। अब हम चर्चा करेंगे कंप्रेसिव के बारे में। सेकेंड पॉइंट हमारा क्या है, कंप्रेसिव। कंप्रेसिव स्ट्रेन सिमिलरली उसी प्रकार एक यहां मटेरियल ले लेंगे, इस पे जो लोड लग रहा है सेम साइड में लग रहा है, सेम डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। यहाँ जो लोड लग रहा है सेम डायरेक्शन में, यानी इसको दबाया जा रहा है, कंप्रेस किया जा रहा है। कस के कंप्रेस करने पे ये जो हमारा पहले का जो लेंथ है हमारा एल है, ठीक है। जब इसको कंप्रेस किया जाएगा, दबाया जाएगा, तो इसमें डिफॉर्मेशन होगा, ये ऐसे रिड्यूस करेगा। ये जितना रिड्यूस किया इसी को हम बोलते हैं चेंज लेंथ। यानी जब इसको हम दाबेंगे, कंप्रेस करेंगे, तो इसमें क्या होगा, लेंथ इसका क्या करेगा, रिड्यूस। तो इसको कह सकते हैं द रेशियो ऑफ रिड्यूस लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ई फॉर स्ट्रेन, सी फॉर कंप्रेसिव, तो ये होगा डेल अपॉन ए। ये होगा हमारा फॉर्मूला कंप्रेसिव का। तो ये दो पॉइंट हो गए, आपको पता चल गया, ये आप नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। आइए अब चर्चा करते हैं शियर स्ट्रेस, यानी 3 नंबर। शियर स्ट्रेन क्या होता है, तो शियर स्ट्रेन में फर्स्ट ऑफ ऑल एक ब्लॉक लेंगे, एक हम क्या करेंगे, एक ब्लॉक लेंगे जिसका जो वन पार्ट है, जो नीचे वाला पार्ट है क्या है, फिक्स है। ये सिंबल फिक्स का है, कहीं भी आप इंजीनियरिंग में लेंगे अगर इस टाइप की बॉडी है तो समझिए वन साइड फिक्स है। इसको लिख भी देते हैं यहाँ, ये नीचे से क्या है, फिक्स बॉडी है, ठीक है। ये एक एंगल लेंगे जी, जो है हमारा LPMN। ये जो फिक्स आयत है, रेक्टेंगल है, जो क्या है LMNP,
इसका नाम मैंने दे दिया, ठीक है। आप कोई भी नाम दे सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस पे एक क्या, एक एंगल से, एक इंड से यानी एक छोर से कह सकते हैं, एक छोर से इस पे क्या फोर्स एंड एक्सियल फोर्स, इस पे एक्सियल फोर्स लगा रहे हैं इधर से, तो ये क्या होता है, डिस्टॉर्ट करेगा, यानी ये झुकेगा। सो कह सकते हैं डिस्टॉर्ट थ्रू ए एंगल, यानी एक एंगल में ये ऐसे एक एंगल बनाते हुए ये क्या करेगा, ये झुकेगा, एक एंगल बनाएगा, यहाँ एक एंगल बनाएगा फाई, और यहाँ भी एक एंगल बना देगा ये फाई। यानी जब ये झुकेगा तो एक एंगल बनाएगा जो नया ब्लॉक बन जाएगा, जब ये झुकेगा तो एक नया बन जाएगा, शेप उसका बन जाएगा, ठीक है। ये डिस्टॉर्ट हो जाएगा एक एंगल में, उसी को हम बोलते हैं, जो एंगल में डिस्टॉर्ट हुआ, जो एंगल निकला, उसी को हम बोलते हैं शियर स्ट्रेन। तो ये नया एंगल क्या बना, एम डैश और यहाँ एन डैश, सॉरी यहाँ छोटा सा एन डैश, ये हमारा एंगल बना। अब क्या इस पॉइंट पे नहीं तो इस पॉइंट पे ये अब क्या हो गया, एक ट्रायंगल हो गया। अब ये ट्रायंगल जब हुआ तो ये जो हमारा है यहाँ क्या है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, कोण बन रहा है। तो इस पे हम निकालेंगे कि इसका ये शियर स्ट्रेन होता क्या है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे शियर स्ट्रेन, ठीक है, शियर स्ट्रेन ई एस इजकल टू, हमारा एस क्या है, शियर स्ट्रेन है, ई फॉर ई हमारा स्ट्रेन है और एस शियर। तो ये एंगल पे क्या होगा, एन डैश अपॉन ये वाला, यानी लंब बटा आधार, ये हमारा लंब हो गया और ये आधार हो गया, ये ऐसे एंगल हो जाएगा, ये ऐसे एंगल हो गया ये, ठीक है। यहाँ एक फाई बन रहा है और ये हमारा हो गया आपका एन डैश, ये हो गया हमारा एन और ये हमारा हो गया पी। इस एंगल पे आप इस एंगल पे भी निकाल सकते हो, कोई मेंशन नहीं है, ठीक है। ये 90 का कोण, तो हमारा क्या हो गया, लंब बटा आधार, आधार हमारा क्या है एनपी, आधार हमारा क्या है एनपी, तो ठीक है, एनपी हमारा आधार है। अब यहां से इतना इक्वल टू क्या हो जाएगा, tan फाई। अब tan फाई कैसे आया, इसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे। तो सिंपल सी बात है, आपको पता होगा, बहुत पहले 9-10 क्लास में पढ़े होंगे कि ये जो होता है लंब बटा आधार, tan क्या होता है, लंब बटा आधार, ये आपको पता होगा, वहीं से मैंने इसको tan, चूंकि ये एंगल में है, फाई तो ऑलरेडी दिया हुआ है कि यहाँ हमारा कोण बन रहा है, तो ये आ गया। उसके बाद अगर हमको फाई निकालना है तो फाई इक्वल टू हो जाएगा tan इनवर्स, ठीक है। दिस इज ए शियर स्ट्रेस, ये स्मॉल साइज, वेरी स्मॉल, फाई हमारा क्या है, वेरी स्मॉल साइज के लिए हम इसका करते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा आ गया वॉल्यूमेट्रिक, तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आइए अब चर्चा हम करते हैं वॉल्यूमेट्रिक, 4 नंबर जो पॉइंट था हमारा, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ठीक है, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। तो ये कहता है द चेंज इन लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ, यानी वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या होता है, हम इसको लिख सकते हैं स्ट्रेन V इक्वल टू चेंज इन लेंथ, सॉरी चेंज इन वॉल्यूम अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या होता है, इसको शॉर्ट में हम डेल V अपॉन V कह सकते हैं, डेल V अपॉन, ये मेन फॉर्मूला हो गया वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन का, आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये फॉर्मूला हो गया वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन का हमारा, ये हमारा हो गया, ये क्या है, डेल V का है चेंज इन वॉल्यूम, V हमारा क्या है, वॉल्यूम है, ठीक है। ये हमारा हो गया, यानी कह सकते हैं द रेशियो बिटवीन चेंज इन वॉल्यूम
अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम, यानी द रेशियो बिटवीन चेंज इन वॉल्यूम अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम, ये हमारा वॉल्यूमेट्रिक आ गया। अब हम इसके बारे में दोस्तों पढ़ेंगे हुक्स लॉ, वेरी इंपॉर्टेंट। चूंकि इलोंगेशन यानी डेल जो हम अभी चर्चा हर जगह कर रहे हैं डेल के बारे में, डिक्रीज ऑफ लेंथ के बारे में, जब तक हुक्स लॉ नहीं पढ़ेंगे उसके बाद उसके बारे में चर्चा हम नहीं कर सकते हैं, नहीं निकल सकता है। जब हुक्स लॉ से ही इलोंगेशन निकलेगा, और ये आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। ये वीडियो थोड़ा लेंथ इसकी ज्यादा हो गई है, इसलिए आज के लिए इतना ही। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। नमस्कार। और जाते जाते हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।